Good morning, ladies and gentlemen, and warm welcome to you all to DG Elect Bharat conference, the theme Positioning India for the Global Marketplace. When we say Atmanirbhar Bharat, it doesn't only mean that we are self-reliant to meet the needs of our industry. Bharat, as a nation, has been sailing through pandemic times. We, as a nation, manufactured COVID vaccine in a record time. We as a nation are rising back in all segments of life. The need of the hour now is to seek new pastures. Today we are standing at the cusp of paradigm shift, and we can see the disruptive changes happening to the entire ecosystem of businesses. Let's see how, as the conference unfolds over the next 4 days. This business conference aims to show the direction. This business conference aims to show the direction to the industry and to point out the available opportunities to position the Indian electrical sector as a pioneer and a leader in the global marketplace. In the inaugural session, we have chief guest Shri Durga Shankar Mishra, Secretary, Ministry of Housing and Urban Affairs, Government of India. Then we have eminent keynote speakers, Dr. Rahul Tombia and Mr. Darshan Hiranandan. We also have IMA President Mr. Nikhil Rai, Chairman DG Elect Bharat Mr. Vijay Karia, Vice President Mr. Hazar Singhala, and Director General IMA Ms. Charu Mathur. We are now invite Ms. Charu Mathur, Director General IMA, for her welcome speech, please. Morning. Can I go live? Good morning, everybody. And welcome to the second edition of DigiElect IMA. As Pragati has already mentioned to you, we've got a star-studded cast. We've got a wonderful program over the next 3 days. The DigiElect has an exhibition, a conference, a buy-seller meet, and for the first time, an online marketplace. I will not take much time. I'm going to request President IMA to formally welcome all the delegates and the speakers on the dais. Pragati, thank over you. To you. Thank you, Charu. Thank you, Charu. Pragati, can I go? Yes, sir, please. Mr. Rahul Tongia, Mr. Deepak Hiranandani, our Vice President, Mr. Hamza Arsiwala, and Chairman DigiElect, Mr. Vijay Karia. Ladies and gentlemen, a very good morning, and welcome to the second edition of DigiElect Bharat, scheduled from today to 26th October 2021. DigiElect Bharat exhibition is an opportunity for the Indian electrical equipment industry to showcase its capabilities and readiness for the global marketplace. It will also provide a platform specifically for IMA members to display indigenously developed cutting-edge technologies, products, and solutions to buyers from India and around the world. In a sense, DigiElect Bharat is a response to the Prime Minister's call for Atmanirbhar Bharat, a virtual exhibition to showcase the inherent local strength of the Indian electrical equipment industry. The second factor that led to the formation of DigiElect Bharat was the concept of digital electricity, digitization, smart grids, and a promise to showcase the trending technologies and innovations. Electricity will dominate the energy landscape going forward in place of oil and gas. This is a huge business potential riding on the increasing relevance of electric vehicles, charging infrastructure, renewables, green hydrogen, and energy storage. Also, the pandemic has shown the world the risk of a single source and opened possibilities for Indian electrical industry to tap new markets. Within our country, it has also brought focus on import substitution in procurement, giving an immense boost to local manufacturing and sourcing. India has committed to net zero carbon content by 2050. What it means for the industry and the business possibilities is something that will be discussed in this forum for the first time. The electrical industry has the capability of meeting the sourcing requirements of the electric vehicle ecosystem, and eminent experts which shall discuss the emerging business opportunities in the EV supply chain,
EV charging infrastructure, green hydrogen and energy storage. Vijaybhai and his team have lined up a star lineup of speakers, to leaders, industry captains, senior decision makers of the government to address us over the next 3 days. We will shortly have Shri Durga Shankar Mishra, Secretary Ministry of Housing Urban Development, to inaugurate the event today. We'll also have Shri Amitabh Kant sharing his vision for the expectations from the industry on the 23rd, and Dr. A. Masalkar, Padma Vibhushan and scientist par excellence, addressing us on the 22nd. Mrs. Sumita Davara, Additional Secretary, DPIIT, will speak on the 21st. And today, right after the inaugural, we'll have our industry captains and leaders addressing us. Besides the above, many eminent speakers and domain experts shall be addressing the conference. Amongst the new initiative in this editions are the DG Bazaar, an online market space to encourage our members to go digital in terms of buying and selling, and also the buyer-seller meet to enable our exhibitors one-to-one meetings with buyers from utilities, railways, EPCs. I hope that the enriched sessions and views by the eminent speakers will give our delegates brief insights on the issues, opportunities that concerns us today. With this, I welcome you all to this edition of DigiLeg Bharat and wish you all the best for the show ahead. Thank you. Thank you, President. Thank you so much. May I now invite Captain of the ship, Mr. Vijay Kalia, Chairman DG Leg Bharat, and Chairman and Managing Director Ravi Group to say a few words, please. Thank you, Pragati. Thank you, everybody, for being there. We have a great show going. Let me first of all thank Vipul Ray, the president of IMA, for his great address and showing us the path. Yes, this is the second edition of DigiLeg Bharat. We are very obliged and very honored, as well as enthused with the response that we have got so far from all the participants. As we see on screen, I have the Secretary, Ministry of Housing and Urban Affairs, Honorable Shri Durga Shankar Mishra ji, to address us. I, at the outset, would like to thank him personally for accepting our invitation. And this is the second time that he is there in the inaugural session of DigiLeg Bharat. And he is the person who is driving the urban development of the entire country. I would particularly like to thank him for sending a note to all the chairmen and managing directors of the Metro Railways, participate as well as indulge and discuss with the IMA members as to how the electrical industry can truly help in the dream of Atmanirbhar Bharat, where our infrastructure is built up with Indian products and which takes the technology at the topmost level across the globe today. The theme of DigiLeg Bharat, sir, is how the world is changing, how the marketplace is changing, how the Indian electrical industry can adapt and adapt itself to the globalization that is so required in today's challenging economic times. What must the electrical industry do to survive and then grow and make for itself a name and a place, carve out a niche for itself in the global marketplace? As Mr. Vipul Ray said, the world is changing. The energy equation is changing. We are moving away from fossil fuels, from thermal to renewable. We suddenly see a new, exciting new horizon on the energy scene, and that is green hydrogen.
we are seeing the advent of electric vehicles, and we are seeing a requirement for electric vehicle charging infrastructure. The railways are going to be the mainstay of transportation in the country. Therefore, who better a person than Shri Durga Shankar Mishra ji to guide us and project his vision as to what he sees for the country. At the same time, let me also thank Mr. Rahul Tongia for being part of this inaugural session. Shortly, we will have Mr. Darshan Hiranandani joining us from Dubai. We keenly look forward to the addresses of all these eminent speakers, and over the next few days, we do look keenly forward to taking a lot of new learnings, to make a lot more engagements, to join up a lot more relationships, and to get business back on track post the COVID pandemic. With this, I hand over the podium back to Pragati to invite Shri Durga Shankar Mishra ji for his keynote address. Thank you very much, and a warm welcome to all the people who are there on screen and watching us live across the globe. Thank you very much for taking out the time. Over to you, Pragati. Thank you so much, sir. May I now invite Mr. Vipul Rai, President Tima and Managing Director Index Controls, to welcome the chief guest, please. Friends, as our Chairman Vijay Karia just mentioned, our chief guest has arrived, and it is my proud privilege to welcome Shri Durga Shankar Mishra ji, Secretary, Ministry of Housing and Urban Affairs, to DigiLeg Bharat formally. Welcome, sir. Thank you for accepting our invitation and being with us. I'm aware that you're time constrained, and hence I'll keep it very, very short. We had the honor of hosting you at DigiLeg Bharat last year, and your presence again is a proud moment for us. Sir, the Indian electrical industry and allied electronics industry, which EMA represents, is sitting on a growth trajectory. And EMA, sir, as you are aware, represents 90% of the industry with a combined turnover of $50 billion. The industry is hungry for more demand. The pace of urban development contributes to that demand. Your ministry, sir, has many projects like smart cities, Atal Mission, that is, and will generate that demand, as well as the push for new technology and innovation. The budget outlay for urban development has increased by 9% in the last year, which indicates the government's focus on enhanced urban infrastructure. Sir, we are keen to hear you, your views on this, and I request you to please give your address back to Pragati. Thank you. Thank you, President. It's our privilege to have our chief guest, Shri Durga Shankar Mishra ji, with us. Please allow me to introduce him quickly. Shri Durga Shankar Mishra is currently the Secretary of Ministry of Housing and Urban Affairs. He is 1984 batch Indian Administrative Services Officer of Uttar Pradesh Cadre. Shri Mishra ji is also the Chairman of Delhi Metropolitan Corporation. Shri Mishra has done electrical engineering from IIT Kanpur and an MBA from the University of Western Sydney. He also holds the postgraduate diploma in public policy from International Institute of Social Studies, The Hague. In addition, he holds the postgraduate diploma in human resource management. Shri Mishra has served in various key positions for both the Government of India and the Government of Uttar Pradesh during his career. May I request our chief guest, Shri Mishra ji, to deliver the inaugural address, please. Thank you, Shavani. A very good afternoon to everybody. Mr. Vipul Rai, the President of IIMA. Mr. Rohit Patakji, Senior Vice President of IIMA. Hamza Arsiwala, Vice President of IIMA. Vijay Karia ji, the Chairman of the DigiLeg Bharat event. Charu Mathur ji, Director General of IIMA. And everybody else who have joined on the through this digital mode across the country, and I came to know from Vijay Karia ji, it is across the globe.
सो वुड यू लाइक मी टू स्पीक इन इंग्लिश और आई लव स्पीकिंग हिंदी, मातृभाषा हमें बहुत अच्छी लगती है, तो आई कैन स्विच ओवर टू हिंदी, दैट्स समथिंग विच आई लव, बट इफ देयर इज इंटरनेशनल ऑडियंस एंड अक्रॉस द ग्लोब एंड दे डोंट अंडरस्टैंड हिंदी, देन आई विल कंटिन्यू इन इंग्लिश. विजय कार्य जी, आपकी क्या अनुमति है? सर, दोनों का मिश्रण कर सकते हैं. अरे मिश्रण करेंगे, चलिए, तो मैं हिंदी की ज्यादा प्रयोग करूंगा अंग्रेजी से ज्यादा, क्योंकि हमें तो अपनी मातृभाषा बोलने में आनंद भी आता है और गर्व भी महसूस होता है. ये हम सबकी, पूरे देश की भाषा है और ज्यादातर कोशिश मैं यही करता हूँ कि हिंदी में बात करूँ, बाकी काम अंग्रेजी में हम करते हैं. सबसे पहले तो मैं आपका डीजी इलेक्ट भारत की इस प्रकार के वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे ऑर्गेनाइज करने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ आईमा को, और ऐसा विषय आपने चुना है कि शोकेसिंग कैपेबिलिटीज ऑफ इंडियन इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री फॉर द ग्लोबल मार्केट प्लेस. आई मीन द वे आवर इंडस्ट्री इज कमिंग अप, जिस प्रकार से इंडस्ट्री का आगे, और जैसा आज आत्मनिर्भर भारत के तहत तमाम सारी नई नई चीजों का देश में बढ़ोतरी हो रही है, नई नई चीजें आ रही हैं, और आप एक ग्लोबल मार्केट प्लेस में यू आर गोइंग टू कम अप एज ए बिग पावर, तो ये बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण सब्जेक्ट आपने चुना है आज के इस चर्चा के लिए, और आगे जो पूरे एक सप्ताह का आपका जो है एग्जीबिशन भी है और डिजिटल एग्जीबिशन भी है बहुत, इनफैक्ट मैं भी देखना चाहूंगा आपका डिजिटल एग्जीबिशन, आपसे वक्त लेकर के इसको जाके देखना चाहूंगा, और हमारी तमाम सारी मेट्रो कंपनी सबको मैंने डायरेक्शन दिया, सारी के सारी मेट्रो कंपनी आपको पार्टिसिपेट भी करेंगी और सब आपके जो आपका जो बायर सेलर मीट है उसमें भी डिस्कस करके देखते हैं कि क्या क्या प्रोडक्ट उनके लिए उपयोगी होगा, तो इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ. इस समय जो देश में जिस प्रकार का विकास की गति पिछले 7 सालों में आई है, आपने कहा कि हमारा केवल बजट 9% बढ़ा है, 9% नहीं, बहुत ज्यादा बढ़ा, 9% तो बजट एस्टिमेट था, अभी रिवाइज एस्टिमेट काफी बढ़ गया, और उस बीच में भी हमें काफी इसमें बजट में इजाफा हुआ है. इनफैक्ट मैं आपको बताऊं कि अगर 2004 से 14 के बीच में 10 साल में पूरे देश में जो हमारा अर्बन सेक्टर में खर्च हुआ था, करीब 1.5 लाख करोड़ का खर्च हुआ था, और पिछले 8 सालों में 2014 से लेकर भी 21-7 सालों में लगभग 12 लाख करोड़ से ज्यादा का खर्च हो चुका है. That is the kind of investment which is coming up in the urban area. Investment in different forms. I mean, क्योंकि बहुत सारे investment जो है एक आते हैं और उसके around बहुत सारे investment आते हैं. आप public private partnership में चाहे smart city का लगभग 22% it is coming to the public private partnership. अभी अमृत 2.0 एक माननीय प्रधानमंत्री जी ने 1 अक्टूबर को लॉन्च किया, और अमृत 2.0 में mandate है कि हम जितने सारे हमारे 10 लाख से बड़े शहर हैं जिसे मिलियन प्लस सिटीज हम कहते हैं, वहां पे कम से कम 10% जो वाटर एंड सीवर सेक्टर में हम इसे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के माध्यम से लाएंगे. दैट इज कम से कम वो बेंचमार्क है. इस प्रकार की हम नीतियां बनाएंगे, ऐसी हम इसको इस प्रकार के स्ट्रक्चर करेंगे जिससे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से काफी सारा इन्वेस्टमेंट हो सके. ऐसे हमारे पॉलिसीज हैं जिससे कि हम लोग हमारे जो अर्बन लोकल बॉडीज हैं उनकी फाइनेंशियल स्टेटस को कैसे हम लोग और स्ट्रेंथन कर सकते हैं. बहुत सारे ऐसे मेजर्स लेके, जो मैं आगे आपको बताऊंगा, ऐसे तमाम सारे मेजर्स ले रहे हैं जिससे कि न केवल इन्वेस्टमेंट सरकार का बल्कि एक इन्वेस्टमेंट करने का एक माहौल बन सके. आपको मालूम है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन जो लगभग 12 लाख करोड़ की जो नेशनल पाइपलाइन है उसमें करीब 16% से ज्यादा पार्ट हमारे मंत्रालय का होता है, और हमारे मंत्रालय का उसमें बहुत सारा इन्वेस्टमेंट, बहुत सारी चीजों पर इन्वेस्टमेंट काफी तेजी से इस अर्बन सेक्टर में हो रहा है. और राइटली सो, आपने बिल्कुल कहा कि क्योंकि कुल मिलाकर के अगर शहर में जो हमें ऐसे माहौल अगर हम नहीं बनाएंगे कि जिससे लोगों की जिंदगी आसान हो सके, जिसे बार बार हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं, दो चीजों पर उनका फोकस होता है. एक होता है ईज ऑफ लिविंग, यानी हमारे नागरिकों की जिंदगी में इतना ऐसा आसान माहौल हो जिससे कि वो अपनी जो कैपेबिलिटीज है, उनकी जो कैपेसिटी है, उनका जो पोटेंशियल है, उस पोटेंशियल को ज्यादा फोकस करके देश की अर्थव्यवस्था में अपना योगदान दे सके, न कि अपने कामों के लिए ही वो जूझते रहे, चाहे वो एजुकेशन का हो, चाहे वो ट्रेवल के बारे में हो, एंटरटेनमेंट के बारे में हो, हेल्थ के बारे में हो, जो हमारी आवश्यकताएं उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए इतना आसान माहौल बन सके. ये इतना आसान काम भी नहीं है, लेकिन इस काम को करने के लिए एक ऐसा माहौल देश में बनाए, ईज ऑफ लिविंग इज द फोकस ऑफ द गवर्नमेंट. दूसरा जो फोकस होता है माननीय प्रधानमंत्री जी का, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के प्रति,
कि ताकि एक ऐसा माहौल बने कि जिससे कि पूरा पूरा बिजनेस जो काम, जैसे आपसे ज्यादा कौन इसको जानता है और आपने इस बात को महसूस भी किया होगा कि चाहे वो आपको कंपनी को बनाने के लिए उसके रजिस्ट्रेशन करने की बात हो, चाहे आपका टैक्सेशन की बात हो, चाहे आपके फाइनेंसिस की बात हो, चाहे उसको इवन लिक्विडेट करने की बात हो, चाहे आपको बिल्डिंग बनाने की बात हो, बिल्डिंग परमिशंस की बात हो, हर जगह आपको ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इज अ मेजर फोकस, जिसमें कंट्री ने काफी अच्छा कार्य किया और उसको दुनिया ने इस बात को सराहा है, दुनिया ने इस बात को रिकॉग्नाइज किया है। जो वर्ल्ड बैंक की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रैंकिंग होती है, अगर हमारे मंत्रालय को ले लीजिए तो हमारे मंत्रालय में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इन कंस्ट्रक्शन परमिट्स होता है, और कंस्ट्रक्शन परमिट में ज्यादा नहीं, 2015 में हमारी रैंक 186 थी आउट ऑफ 190 कंट्रीज, 190 देशों का असेसमेंट हुआ था जिसमें हमारी रैंक 185 रैंक हुआ करती थी, नीचे से हम छठे स्थान पे थे। लेकिन जो पिछली रैंकिंग इस बार की 2021 की भी रैंक नहीं आई है, जो 2020 की रैंक थी, तो हमारा स्थान 27 हो गया, यानी हम लगभग 150 स्थान जंप कर गए। इस प्रकार का जंप जो है ये पॉसिबल हुआ थ्रू ए प्रॉपर पॉलिसी एंड ऐसे इस प्रकार के कौन से एफर्ट किए गए। आज आप चाहे दिल्ली में या बॉम्बे में अगर आप जो बिल्डिंग परमिशन की बात करते हैं तो देखिए कि किस प्रकार से सीमलेसली चीजें होती है। अब आपको जगह जगह जाकर के दफ्तरों के चक्कर नहीं काटने पड़ते हैं, आपको महीनों तक पीछे नहीं पड़ना पड़ता है, जो कि इसके वजह से जो बिजनेस का लॉस होता था, जो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज का लॉस होता था, जो अलग से आपकी जो तमाम सारी आपकी दिक्कतें होती थी, उन दिक्कतों को दूर करने का प्रयास किया गया। तो ये जो दो बातें जो शहरों में की गई, तो उसके वजह से एक ऐसा माहौल बना है कि जिसके वजह से काफी सारा इन्वेस्टमेंट आज शहरों में हो रहा है, और आने वाले समय में मैं आपको बता दूं कि पीछे हमारे 10 शहरों ने लगभग 3,840 करोड़ के म्युनिसिपल बॉन्ड रेज किए। इस प्रकार का ऐसा माहौल बना कि म्युनिसिपल बॉन्ड रेज करके वो अपने इन्वेस्टमेंट जो शहर जो है उनके, हमने अमृत योजना के तहत उन्हें कुछ इंसेंटिव दिया, और उस इंसेंटिव के बाद उन्होंने अपने सिस्टम को, अपने चाहे वो गवर्नेंस स्ट्रक्चर हो, चाहे वो अपना फाइनेंशियल स्ट्रक्चर हो, उसको इस प्रकार से उन्होंने किया कि जिससे आज मार्केट का उनके ऊपर कॉन्फिडेंस है। और जो जो लास्ट हमारा जो बॉन्ड जो गाजियाबाद शहर ने किया, जिसको ग्रीन बॉन्ड कहते हैं, उस ग्रीन बॉन्ड के ऊपर जो है बाहर की अमेरिका की कंपनीज ने उसमें इन्वेस्टमेंट किया, और वो इन्वेस्टमेंट बताता है कि उनका एक कॉन्फिडेंस आ गया कि आज हमारे देश में शहरों में जो बदलाव हो रहा है, उस बदलाव के तहत शहर अपने खुद के पैसे रेज कर सकते हैं। और ये बहुत तेजी से इस बदलाव को, हमने जो अपने करीब 470 से ज्यादा शहरों का उनका जो है उनकी जो है फाइनेंशियल कैपेबिलिटी, उसका पूरा पूरा असेसमेंट कराया, उसमें हमारे 31 ऐसे शहर है जो कि उनका जो है इन्वेस्टमेंट ग्रेड के उनकी रैंकिंग आई, और उसके बेसिस पे आज 10 शहरों ने किया, और तमाम सारे और शहर भी इसके बारे में आगे बढ़ रहे हैं। तो ये हमारा जो बदलाव शहरों का हो रहा है, उस बदलाव के तहत बहुत बहुत सारे नए नए अपॉर्चुनिटीज खुलती चली जा रही। आपको मैं अब सबसे पहले तो मैं, चूंकि आपने खास तौर से जो ये एक बायर सेलर मीट किया, उसमें रेलवे, मेट्रो, यूटिलिटीज एंड ईपीसी, तीन चार आपने सेक्टर रखे हैं, उसमें मेट्रो सेक्टर को रखा, तो मैं सबसे पहले तो मेट्रो की बात करता हूं। अगर आप मेट्रो को, क्योंकि एक उदाहरण के तौर पे ले रहा हूं, बाकी फिर मैं आपको संक्षेप में बाकी बात करूंगा। मेट्रो के ऊपर अगर आप देखें तो हमारे देश में मेट्रो का विकास शुरू तो हुआ था लेट 80s में, स्टार्ट हुआ था कलकत्ता में, और बहुत 3-3.5 किलोमीटर के कलकत्ता में एक मेट्रो की लाइन बनी थी, लेकिन उसके बाद वो पूरा पूरा वो रुक गया वहां पे। उसके बाद उसका विकास 90s के लेट 90s में, जिसमें हमारे उसमें प्रधानमंत्री माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी हुआ करते थे, दिल्ली में इसका विकास चालू हुआ 98 वगैरह के आसपास स्टार्ट हुआ, और पहली मेट्रो लाइन हमारी 2002 में चालू की गई, 7-8 किलोमीटर की मेट्रो लाइन चालू की गई। दैट वॉज फॉर द फर्स्ट टाइम वहां से दिल्ली मेट्रो का आप समझते उदय हुआ, और वो वहां से शुरुआत मेट्रो की हमारी यात्रा एक चालू हुई, और ये 2014 तक इसकी टोटल मिलाकर के केवल देश के 5 शहरों में कुल लगभग 240 किलोमीटर की मेट्रो चल रही। लेकिन आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, 2021 में बात कर रहा हूं, मुझे आपको बताते हुए गर्व महसूस हो रहा है कि आज 740 किलोमीटर मेट्रो हमारे देश के 18 शहरों में चल रही है, यानी लगभग 500 किलोमीटर मेट्रो ऑपरेशनल की गई है पिछले मात्र 6-6.5 सालों के भीतर। और यही नहीं, बल्कि मेट्रो के लगभग 1050 किलोमीटर मेट्रो का 27 शहरों में आज कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। ये सारे के सारे अगले 3-4 सालों में पूरे हो जाएंगे,
तो हमारी ये जो टोटल होगी वो करीब 1800 किलोमीटर ज्यादा की मेट्रो हो जाएगी। और इसमें भी एक नई चीज आपको बताना चाहता हूँ कि रीजनल रैपिड ट्रांसपोर्ट हमारे देश में पहले बार आई है, और दिल्ली से लेके मेरठ के बीच में 82 किलोमीटर का रीजनल रैपिड ट्रांसपोर्ट, इसका शुरुआत किया माननीय प्रधानमंत्री जी ने मार्च 2019 में, और उसकी पहली 17 किलोमीटर की प्रायोरिटी सेक्टर लाइन जो है ये हम चालू कर देंगे, पूरा मुझे कॉन्फिडेंस है। अगर आप कोई भी जाकर के मेरठ और दिल्ली के बीच में देख सकते हैं जिस तेजी से काम चल रहा है, दिसंबर 2022 जो हमारा आजादी का अमृत महोत्सव वर्ष चल रहा है, इसी के दौरान पहले 17 किलोमीटर को चालू करेंगे और ये देश में एक नया एक इतिहास लिखेगा। आपको जानकर के ये जो ऐसे हम लोग जाते हैं दुनिया में, तमाम सारे देशों में आप जाते हैं वहां पर रीजनल रैपिड रेल होती है, हमारे देश में पहले बार आ रही है। दिल्ली से मेरठ की दूरी जो है 82 किलोमीटर जो आज चलने में करीब 3 घंटे लगते हैं, मात्र 55 मिनट में 14 स्टेशनों पर रुकते हुए एक आरामदेह एयर कंडीशन इस प्रकार की मेट्रो कार से आप जा सकेंगे। और सबसे बड़ी बात, इसमें इतनी ज्यादा हमने आत्मनिर्भरता के ऊपर बल दिया है कि आज जो उसका मेट्रो के जो लाइन बनाने के लिए जो ये स्ट्रक्चर बनते थे हमने जर्मनी से लिया और उसको LNT के माध्यम से हम अब उसको आत्मसात कर चुके हैं, वो इंडियन हो चुका, बहुत जल्दी हम उसको लॉन्च भी कर देंगे, अब हिंदुस्तान में भी इसको बनाएंगे। इसके बहुत सारी चीजें मेट्रो सेक्टर के बारे में आज हमें, आपको मालूम होगा कि जो पहले बार ड्राइवरलेस ट्रेन हमारे दिल्ली मेट्रो में ये लाइन 8 के ऊपर करीब 38 किलोमीटर पे इसको जो पीछे माननीय प्रधानमंत्री जी ने लॉन्च किया था, और बहुत जल्दी हम इसको लाइन 7 पे भी जब हम इसको करेंगे करीब 58 किलोमीटर पे, तो दुनिया का सबसे बड़ा ड्राइवरलेस नेटवर्क हिंदुस्तान में होगा। आज हमारा नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड जो हिंदुस्तान में पहले बार एक पूरे पूरे देश भर में, जो आपको इतना ईज ऑफ लिविंग की बात है कि आपको वन नेशन वन कार्ड, आप अपने डेबिट कार्ड के माध्यम से हिंदुस्तान के किसी भी सेक्टर में, कहीं भी हमारे ट्रेवलिंग सेक्टर में कहीं से कहीं भी आप उसको उपयोग कर सकते हैं, आपको अलग से कार्ड लेने की आवश्यकता नहीं है। ऐसी व्यवस्था अगर कोई है तो एक साउथ कोरिया में, और सब जगह सिटी वाइड कार्ड है, हम नेशन वाइड कार्ड इसको बना चुके हैं और इसे कंप्लीटली इंडिजिनस इंडियन प्रोडक्ट जो कि एक्रेडिटेड इंटरनेशनली, उसको एक्रेडिशन हमने कराया हुआ, और आज एक्रेडिशन का सिस्टम को भी अब हम उसकी जो पूरी पूरी उसको जांच करने के सिस्टम पे भी हम आत्मनिर्भर हो चुके हैं, हमारी कंपनी ने उसको पूरी उसकी कैपेसिटी को बिल्ड कर लिया। हमने इसको ऑटोमेटिक फेयर कलेक्शन सिस्टम, जो कि सारी की सारी मशीनें हम इंपोर्ट करते थे, अब उन्हें इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं है, ये हमारी बेल कंपनी ने इसको बनाया और इसको हमने इसको इंटरनेशनली एक्रेडिशन करा लिया, जिससे कि हम कहीं भी दुनिया को हम इसको भेज सकते हैं। पहले तो अपनी जरूरत को पूरा करेंगे फिर हम उसको भेज सकेंगे। जो प्लेटफॉर्म स्क्रीन डोर है आज बेल कंपनी के माध्यम से हमारा बन के लगभग तैयार है, इसमें उसका फाइनली मिलियंस ऑफ उसकी टेस्टिंग होती है। एक बार उसकी टेस्टिंग होगी, अगर आपने कभी पीछे आजादी का अमृत महोत्सव का जो एक हमने एग्जीबिशन लगाया था लखनऊ में, वहां मैंने खुद माननीय प्रधानमंत्री जी को दिखाया जिस तरह से ऑपरेट कर रहा था, इसको चीज चल रही थी, आपने अगर देखा होगा तस्वीरें या उसका वीडियो देखा होगा जिसको मैंने सोशल मीडिया पे भी शेयर किया था, ये हमारी इसमें उसकी फाइनल टेस्टिंग चली थी, वेरी वेरी रिग्रेस टेस्टिंग, वो टेस्टिंग पूरी हो जाएगी दिसंबर तक, उसके बाद हम उसे लॉन्च करेंगे, तो हमारे देश का अपना खुद का जो प्लेटफॉर्म स्क्रीन डोर खुद का अपना होगा। हमारा इंडिजिनस ऑटोमेटिक ट्रांसपोर्ट सुपरविजन सिस्टम, ये जो सिस्टम है इसको दिल्ली मेट्रो ने बनाया, वो हमारा खुद का अपना सिस्टम बन गया। आज उनकी एक लाइन के ऊपर बहुत जल्दी ये हम इसको पूरा 100% इसको चालू करा दें। ये इसी प्रकार से एक CBTC सिस्टम होता है, ये CBTC सिस्टम भी हम इसको अभी हाल में सेंक्शन किया, मंत्रालय ने सेंक्शन किया, और इसको हम बेल और हमारा CDOT और तमाम सारी हमारी ऑर्गेनाइजेशन को मिल करके ऐसा बना रहे हैं कि हम इसके ऊपर पूरी मास्टरी कर लें, तो सारा सिग्नलिंग सिस्टम हमारा खुद का आत्मनिर्भर सिस्टम हो जाएगा। आपको ये बताते हुए मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि पिछले करीब 4-4.5 साल से मैं सचिव हूं इस विभाग का, इस बीच में हमने तमाम सारे टेंडर्स किए, मेट्रो के कोचेज के टेंडर किए और 1200 से ज्यादा कोचेज खरीदे गए, इस पीरियड में खरीदे गए, सारे के सारे कोचेज इंडिया मेक है, मतलब सारे के सारे कोचेज आज या तो हमारी SM इंडिया ने किया, बॉम्बार्डियर इंडिया ने किया है, या टीटागढ़ ने किया है, या उसको जो है BML ने किया। मैं अभी पिछले सप्ताह में SM इंडिया का जो सीरी हेडक्वार्टर वहां में गया था, और किस लिए, वहां से मैंने कोचेस को फ्लैग ऑफ किया मेलबर्न मेट्रो, अब क्या कहते हैं, मॉन्ट्रियल मेट्रो के लिए, मॉन्ट्रियल मेट्रो का कोचेस हिंदुस्तान में बन करके जा रहा है, और वहां पे SM को मुझे आपको बताते
खुशी हो रही है कि हमारे इंजीनियर्स ने, हमारे पास टेक्नोलॉजी भी है, हमारे पास कैपेसिटी भी है, हमारे पास वो मटेरियल भी है, वी आर एबल टू डू थिंग्स विच कैन गो एंड सर्व इन द बेस्ट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। वहां से मॉन्ट्रियल जा रहा है, वहां से मेलबर्न जा रहा है, सिडनी जा रहा है, ब्रिस्बेन जा रहा है, ये तमाम सारे दुनिया के शहरों में आज हमारे मेट्रो कोचेज जा रहे हैं। और वो समय बहुत दूर नहीं है जिस प्रकार का एक हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने मंत्र दिया, आत्मनिर्भर भारत, पहले वोकल फॉर लोकल एंड देन लोकल टू ग्लोबल, जो जिस प्रकार का मंत्र दिया कि जो हमारे अंदर जो कैपेसिटी है, एक बार हम उस कैपेसिटी को समझ ले, इस बात को देख ले, जैसे कि जामवंत ने हनुमान जी को कहा था कि आप में इतनी ताकत है आप पूरा समुद्र लांग सकते हैं, तो हिंदुस्तान में इतनी कैपेसिटी की कमी नहीं है। हमारे चाहे इंजीनियर्स हों, चाहे हमारे आर्किटेक्ट्स हों, हमारे जो जो तमाम सारे एक्सपर्ट्स हों, ये हमें इसमें कोई कमी नहीं है। इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ सीइंग आवरसेल्फ्स, हम अपने आप को एक बार अगर देखना चालू कर दें तो दुनिया के उन स्टैंडर्ड्स के मुताबिक जो और कहीं बन सकता है, हमारे देश में क्यों नहीं बन सकता। हम अपनी भी सप्लाई, सबसे पहले तो वी आर ए ह्यूज मार्केट, पहले हम अपनी मार्केट को पूरा करें, उस मार्केट के बाद हम उसको बाहर कैसे उसको सप्लाई करके दूसरों की भी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं। वी कैन टेक दैट ग्लोबल सीट, बहुत इंपॉर्टेंट यह स्थान है। और वो हमारा, जैसे हम आजादी का अमृत महोत्सव 75 साल का मना रहे हैं, आपने सुना होगा इस बार के जो 15 अगस्त में जो राष्ट्र को संबोधन था माननीय प्रधानमंत्री जी का, जिसमें उन्होंने आजादी का जब हम 100 साल मनाएंगे, उस 100 साल मनाने के समय हमारे देश की क्या स्थिति होगी, हम कहां पे खड़े होंगे, हम अपने आप को कहां देखना चाहते हैं, इस बात की क्या परिकल्पना है, इस बात का उन्होंने पूरे देश को संबोधित करते हुए याद दिलाया था हम सबको। और मैं समझता हूं कि ये जो देश में जो बदलाव हुआ है, जो एक आपस में एक में कॉन्फिडेंस आया है, उस कॉन्फिडेंस के तहत हम ऐसा बहुत कुछ कर सकते हैं कि जब हम अपनी आजादी का 100 साल मनाएं, उस समय देश न केवल पूरी तरह से आत्मनिर्भर हो, बल्कि पूरे दुनिया को हम सप्लायर हो, पूरे दुनिया को हम लोग इस प्रकार की चीजें दे सकते हैं जैसे कि हम पहले कभी उन पर डिपेंडेंट थे, हम वापस लोगों को अपनी टेक्नोलॉजी से, अपनी हुनर से, अपने कैपेसिटी से, कैपेबिलिटी से दुनिया को हम लोग सर्व कर सकते हैं। एक सच्चे अर्थ में वसुधैव कुटुंबकम वाली जो बात है उसको हम लोग पूरा कर सकते हैं। जहां तक आपने ये जो विषय रखा है, मुझे बड़ा अच्छा इसलिए लगा कि आज जो आप जो विषय रख रहे हैं कि इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, मैं खुद इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ, आपने परिचय मुझे बताया कि मैं IIT कानपुर से मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग किया, लेकिन नाम तो हाँ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, अगर IIT कानपुर के बारे में आपको जानकारी होगी, नाम इलेक्ट्रिकल इंजीनियर था लेकिन मैं इलेक्ट्रॉनिक्स में एक्सपर्ट था, मतलब मैंने बेसिकली फोकस मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स था। वैसे इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स के उसमें जो सर्किट जरूर सॉल्व करते थे, बाद में इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस राइटली वहीं से सीधे मैं ज्वाइन करके और सरकार में तमाम सारे राज्य में या केंद्र में ऐसी जिम्मेदारियों को करता रहा, तो मैं थोड़ी बात इन बातों को भी समझता हूँ। जो हमें ये जो आज आप जो काम कर रहे हैं, अभी से थोड़े दिनों के बाद 31 अक्टूबर से लेकर के 12 नवंबर के बीच ग्लासगो शहर में COP26 होने जा रहा है। दुनिया के सारे देश एक साथ बैठ करके क्लाइमेट चेंज के ऊपर बात करने जा रहे हैं। दुनिया के सारे देश बहुत सारे निर्णय हो गए, आपको COP21 का याद होगा, और उसमें हमारे देश ने कुछ कमिटमेंट लिए थे, उस कमिटमेंट के तहत हमने बहुत कुछ किया है, पिछले सालों में बहुत कुछ किया है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को ने बहुत कुछ किया है, और अब COP26 में एक बार दोबारा बैठकर भी चर्चा करने जा रहे हैं। और आप जो विषय आपने जो चुने हैं, चाहे वो ग्रीन हाइड्रोजन का हो, इसके बारे में भी 15 अगस्त को प्रधानमंत्री ने संबोधन में एड्रेस किया था, चाहे ईवी सप्लाई चेन का हो, चाहे बैटरीज के स्टोरेज कैपेसिटी के बारे में, ये सब सारे के सारे विषय वो एनर्जी को लेकर के, और एनर्जी मीन्स ए मेजर कंट्रीब्यूटर टू द कार्बन फुटप्रिंट। आपने ऐसे बेहतर एनर्जी एफिशिएंट सिस्टम को, जितना बेहतर एनर्जी एफिशिएंट सिस्टम बनाएंगे, जितने बेहतर आप चीजों को ये करेंगे, उससे हमारा कार्बन फुटप्रिंट घटेगा, और कार्बन फुटप्रिंट घटने से सीधा सीधा क्लाइमेट चेंज के ऊपर असर पड़ेगा। और क्लाइमेट चेंज के बारे में अभी तो हम सब लोग देखिए कि जिस प्रकार से इतने सारे जलवायु में परिवर्तन हो रहे हैं, जो कि हमारे लाइफ को, अभी आप केरला में देख लीजिए जिस प्रकार की बाढ़ आई हुई, अभी उत्तराखंड में देख लीजिए जिस प्रकार, और ये समय के मुताबिक नहीं है, पहले इस समय नहीं होता, ये समय भी बदल रहा है, इंटेंसिटी भी बदल रही है, और ये सारे के सारे इम्पैक्ट है, क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट है। उसको करने के लिए हमारे आईमा ने अपना जो रोल सुनिश्चित किया है, और जिस प्रकार के डिस्कशन में आपके सारे देख रहा था कि आगे जो डिस्कशन होने वाले, वो सारे के सारे बड़े ही इम्पोर्टेंट होने वाले। मैं समझता हूँ कि इससे बहुत सारी ऐसी चीजें निकले
जो आगे चल करके जो ग्लासगो का हमारा COP26 होने वाला है उसमें भी चीजें निकल करके आएगी, और ये अपॉर्चुनिटी देखने वाली बात है क्योंकि दुनिया आज इसके प्रति बहुत ही सजग हो गई है, बहुत ही जागरूक हो गई है। अगर अगर दुनिया इस बात के लिए जागरूक हो गई है तो हमारे लिए एक नया मार्केट प्लेस क्रिएट हो रहा है, वो हिंदुस्तान में भी और दुनिया में भी। तो हमें ऐसा कुछ करना चाहिए कि जिसके माध्यम से हम रिन्यूएबल एनर्जी, जिसके माध्यम से हम एनर्जी एफिशिएंसी को बेहतर कर सके, जिसके माध्यम से हम ऐसी चीजें कर सके जिसमें एनर्जी के कंजम्पशन, ऐसे बहुत सारी चीजें हम लोग कर सकते हैं और वो हमारे पास हुनर भी है, हमारे पास कैपेसिटी भी है, हमारी कैपेबिलिटीज भी है। जो जहां तक हमारे मंत्रालय का सवाल है, हमारे मंत्रालय में मैंने आपको अर्बन ट्रांसपोर्ट इसलिए पहले शुरुआत में बात की क्योंकि वो मैं आपका फोकस था इसलिए उस पर बात की। इसके अलावा देखें हाउसिंग, जो हाउसिंग का इतना बड़ा प्रोग्राम चल रहा है और ये देश के जो हमारे ऐसे लोग जिनके पास मकान नहीं है, थोड़े मोड़े नहीं, लगभग 1.14 करोड़ लोगों को मकान सेंक्शन किए प्रधानमंत्री आवास योजना के भीतर, और इसमें से लगभग 90 लाख मकान हम लोग ग्राउंड करके उसमें काम चालू करा चुके हैं। करीब 53 लाख लोगों को मकान हम दे चुके हैं और हर मकान मतलब उसमें इलेक्ट्रिकल भी उसकी रिक्वायरमेंट होगी, हर एक में ऐसे जो लोगों के लाइफ स्टाइल जिस प्रकार से चेंज हो रही है उनके इलेक्ट्रॉनिक्स की भी जरूरत होगी। तो इतने सारे लोग जब उनकी लाइफ में जब जैसे आदमी का रहन सहन का स्तर बेहतर होता, उसका कंजम्पशन उसका सुधरता है, उसको और तमाम सारी अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, उसमें हम क्या कुछ कर सकते हैं ये भी हमें देखने की बात है। आज हम जो हम लाइट हाउस प्रोजेक्ट की बात आपने पिछले 1 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री जी ने देश के 6 शहरों में चेन्नई, राजकोट, इंदौर, लखनऊ, रांची एंड अगरतला, इन 6 शहरों में जो दुनिया की बेस्ट कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी है उसको ग्राउंड किया गया। 1 साल के भीतर भीतर 1000 से ज्यादा मकान बन जाएंगे और ऐसे बन रहे जैसे फैक्ट्री में एक कुछ बनता है और दूसरी जगह जाकर उसको सेटअप कर देते। आप ऐसी चीजें आने वाले समय में भी, हाल में हमने जो लखनऊ का आजादी का अमृत महोत्सव का जो एग्जीबिशन किया था, देश की 75 ऐसे नई नई टेक्नोलॉजीज को हम लोग ला करके उसमें एग्जिबिट किए थे जो कि कंस्ट्रक्शन के सेक्टर में एक नया रेवोल्यूशन लाने जा रहे। आपका समय भी कम लगेगा, रिसोर्सेज भी एफिशिएंटली यूज होंगे, लोकल रिसोर्सेज का अधिक से अधिक प्रयोग होगा, या जो हमारे वेस्ट रिसोर्स जिसको हम वेस्ट कहते हैं वेस्ट को हम उसको उपयोग करेंगे। तो इन सारी की सारी चीजों में आपको ऐसे जैसे कि प्लास्टिक को लेकर के इतने तमाम किस्म के प्रोडक्ट जो वहां पे एग्जिबिट किए गए जो कि आज से कुछ दिनों पहले आप सोच भी नहीं सकते थे, वो मार्केट अपबीट है और वहां भी जहां भी जरूरत होता है वहां पे हर जगह आपकी, तो मैं समझता हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक्स के बगैर कहीं कुछ काम ही नहीं चलता। दूसरा जो हमारा अमृत का जो प्रोग्राम है, अमृत जो अभी 2.0 लॉन्च किया गया अभी 1 अक्टूबर को, अमृत 2.0 में अब पूरे देश भर में अभी तक तो हम केवल 500 शहरों में जिनकी आबादी लगभग 60% अर्बन पॉपुलेशन वहां रहती है वहां पे हमने पानी की व्यवस्था सोची थी, और अब देश के सारे शहर जो लगभग 4,800 शहर है सभी शहरों को वाटर सिक्योर करते हुए हर एक शहर को उनको हर घर में पानी पहुंचाने को लेकर के, और ये कैसे पहुंचेगा कि जिससे कि हम पानी को, एक तो पानी समुचित होना चाहिए, फिर पानी का जो है सही तरीके से उपयोग होना चाहिए, जो यूज वाटर है उसको ट्रीट करके हम लोग रीयूज करें, उसको किसी और चीज में उपयोग करें जिससे हम लोग प्योर वाटर जो शुद्ध पानी है उसका हमको कम उसका अधिक से अधिक बचत कर सके। इन सारी चीजों में टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल हो, और टेक्नोलॉजी के लिए हमने एक अलग से टेक्नोलॉजी सब मिशन इसको रखा हुआ है जिससे दुनिया की जो बेस्ट टेक्नोलॉजी है, अपने देश की जो टेक्नोलॉजी है उसको कैसे हम लोग वाटर सेक्टर में या सीवर सेक्टर में हम लोग ला सकते हैं, वहां भी आपका बहुत बड़ा रोल होगा। आपको ये पूरा का पूरा हमारा अमृत का जो प्रोजेक्ट है लगभग 3 लाख करोड़ का अगले 5 साल में इन्वेस्टमेंट वाटर सेक्टर में होने जा रहे हैं। इस प्रकार का फोकस्ड, ऐसे हमारा अमृत भी बहुत फोकस मिशन था ओनली फॉर 500 सिटीज, बट नाउ वी आर गोइंग बियॉन्ड अमृत एंड अब हम हर एक शहर को अपने वाटर सिक्योर करना चाहते हैं, अपने एक नया वाटर टैप हमने कहा कि इसको जो है कैसे हम अपने शहरों को पानी को शहर के नजदीक ला सकेंगे, इसके बारे में बहुत कुछ करेंगे। इस पे भी मैं समझता हूँ इंडस्ट्री कैन डू अ लॉट ऑफ वर्क। जो स्मार्ट सिटी मिशन है, स्मार्ट सिटी मिशन हमारे 100 शहरों तक ही सीमित न रहे इसलिए मंत्रालय ने अभी से मिशन टू मूवमेंट एक नया हमने जो एक्टिविटी स्टार्ट किया है कि जो हमारी लर्निंग हो रही है इन स्मार्ट सिटी में 100 शहरों में, कैन दैट बिकम ए मूवमेंट,
ताकि देश का आने वाला जो भी अर्बन डेवलपमेंट हो, जो नया हमारा विकास हो, वो सारा का सारा स्मार्ट हो। व्हाई शुड स्मार्टनेस बी रिस्ट्रिक्टेड टू दीज 100 सिटीज ओनली? अगर स्मार्ट एजुकेशन होना, अगर स्मार्ट रोड बनना है, स्मार्ट वाटर बनना है, स्मार्ट सैनिटेशन सिस्टम होना, व्हाई द सेम थिंग कैन नॉट बी ट्रांसलेटेड विद अदर? जस्ट अ क्वेश्चन ऑफ लर्निंग, चेंजिंग द माइंडसेट एंड यूजिंग थिंग्स। आई मीन आपका इंफ्रास्ट्रक्चर तो बनाते ही बनाते हैं, कैन दैट इंफ्रास्ट्रक्चर विद ए लेयर ऑफ स्मार्टनेस बी यूज एनीवेयर एल्स? व्हाई शुड इंटीग्रेटेड कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो आज 75 चालू है, दैट शुड ओनली बी रिस्ट्रिक्टेड टू स्मार्ट सिटी? व्हाई नॉट एवरी सिटी? वी आर नाउ ऑन द move to, I mean, that's the confidence of the country, that why not have the integrated command and control center be offered as a service? Somebody develops a product, you have a screen, you can capture the information, aur wo sari information ko collate karke, us analyze karke, can that be used to bring smartness? Yes, it is possible today. And it has been made possible today. Humne already isko develop kar rakha Bell ke madhyam se, aur usko bahut jaldi hum karenge, uska business model hum log taiyar kar rahe, how this can go to the any other city. Okay, we have learnt during the COVID-19 is challenges ke dauran humne seekha ki kaise integrated command and control center can be of a great value to the city. It's like a nerves in the mind of the city. Shahar ka dimag aur shahar ka jo pura nervous system ke taur pe kaam karta, itna bada hamara mahakumbh hua Allahabad mein, jo Prayagraj mein itna bada mahakumbh hua, us dauran puri ki puri movement, jo public ke movement thi, itna sara sucharu roop se itne aasani se ho gaya, usme command and control center ka bada major role tha. कई जगह जो है देवी आपदाएं आई, चाहे बाढ़ हुआ, चाहे साइक्लोन हुआ, वहां पे इसका कितना बड़ा रोल था, क्राउड कंट्रोल के ऊपर, आपके मोबिलिटी के ऊपर, सैनिटेशन सिस्टम पर, जो रोल इन शहरों में जो हमको सीखने को मिला, कैन दैट बिकम एज अ सर्विस एंड बी ऑफर्ड टू एनी अदर सिटी? यस, इट इज पॉसिबल टुडे। और देश आज हम लोग इनोवेशन के ऊपर, स्टार्टअप के ऊपर, नई नई चीजों जो देश में बढ़ रही है, तो मुझे लगता है कि आपका जो ये कॉन्फ्रेंस है, जो डीजे इलेक्ट कॉन्फ्रेंस है, इस डीजीएल कॉन्फ्रेंस में बहुत सारी आपको बातें सीखने को मिलेंगी, बहुत सारी बातें शोकेस करने को मिलेंगी, और वो पावर ऑफ इंडिया, जो हिंदुस्तान की जो शक्ति उभर करके आ रही है, उस शक्ति को सबके सामने रखने की बात आएगी। तो जो आपने इंटरनेशनल ऑडियंस की बात की, मैं समझता हूँ इंटरनेशनल ऑडियंस को ये मिलेगा कि आज हमारे देश में तमाम सारे जो कंपोनेंट्स, तमाम सारी चीजें जो निकल करके आ रही है, वो ऐसी आ रही है और इस स्केल पे बन करके आ रही है, बिकॉज वी हैव दैट लग्जरी कि हम इतने बड़े स्केल पे जब काम करते हैं तो चीजों को मास्टर कर सके, और मास्टर करके बेस्ट पीस हम निकालें जो हमारे लोगों को भी उपलब्ध हो और दुनिया को भी उपलब्ध हो। तो आई थिंक दिस 6 days कॉन्फ्रेंस इज गोइंग टू बी ऑफ ए ग्रेट वैल्यू टू अस, टू द नेशन, एंड इट विल एड अनदर फेदर टू आवर मूवमेंट ऑन द आत्मनिर्भर भारत। आई विश ऑल अ वेरी बेस्ट, थैंक्स अ लॉट फॉर गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी टू एड्रेस यू इन द इनॉग्रल सेशन। इनफैक्ट आपको I am very fortunate to address you for the second time in line. आपने पहला भी डीजे लग भारत किया था, उसमें भी आपसे तालुकात करने का मुझे मौका मिला था। I wish you all the very best for a exciting experience over the week. Thank you. Thanks a lot. Thank you so much, sir. Thank you so much for being with us and giving us your valuable time. May I now invite Mr. Vipul Rai, President GEMA and Managing Director Elmex Controls Private Limited, to propose the vote of thanks to our chief guest, please. Shri Durga Shankar Mishra ji, namaskar. Ye hamare liye GEMA members aur mere apne taraf se badi garv ki baat hai ki aap idhar aaye aur hame ye aapko dhanyawad karne ka mauka mila. इनफैक्ट डीजी इलेक्ट के आप दूसरी बार आए, बट ये जो इनॉग्रल में आपने अपनी शुभकामना ही नहीं, बट जो आपके मिनिस्ट्री की तरफ से हमको सपोर्ट एक्सटेंड किया है, उसकी तरफ से रियली फ्रॉम बॉटम ऑफ माय हार्ट वी थैंक यू एज GEMA मेंबर्स एंड एज इंडस्ट्री। इट इज गोइंग अ लॉन्ग वे। आपने काफी टॉपिक्स पे टच किया और हम वो सब टॉपिक्स को आगे ले जाएंगे, बट जो हमारे लिए मेन जो मैंने आज कलेक्ट किया है या लिखा है, उसमें एक तो स्मार्ट सिटीज का जो पब्लिक पार्टनरशिप है, जो आप लोग ने जो आपकी तरफ से जो म्युनिसिपल बॉन्ड्स और अभी जो ग्रीन बॉन्ड्स भी लॉन्च हुए हैं, एंड द होल मिशन ऑफ अवर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर फॉर ईज ऑफ लिविंग, आई थिंक हैविंग अ नेशनल मोबिलिटी कार्ड विच कैन इज लाइक अ पाथ ब्रेकर, मे बी द सेकेंड इन द वर्ल्ड, एंड जहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन 3 घंटे से 55 मिनट में हो रहा है, उसकी जो आगे जाके अपॉर्चुनिटीज एंड द लाइफस्टाइल ऑफ अवर सिटीजन्स ऑफ इंडिया,
जो आगे बढ़ेगी और सुधरेगी उसके लिए भी हम आपके लिए बहुत आभारी है कि आपने वो शेयर किया। मैं ईमा की तरफ से और हमारे मेंबर की तरफ से आपको इतना ही कह सकता हूं सर कि हम लोग कंधे से कंधा मिलाकर आपके साथ चलेंगे, चाहे वो टेक्नोलॉजीज हो, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हो, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए हो, या जो आता हुआ अक्टूबर में अपना ग्लोबल क्लाइमेट चेंज है, ट्रांसपोर्टेशन है। आपने हाउसिंग की बात की सर, हाउसिंग में इलेक्ट्रिकल नॉट ओनली कंपोनेंट्स बट ऑल्सो सेफ्टी इज वेरी इंपॉर्टेंट, इलेक्ट्रिकल सेफ्टी। तो हमारी ये भी कोशिश रहेगी कि हम ना कि ओनली गुड प्रोडक्ट्स ले हाउसिंग डेवलपमेंट के लिए बट ऑल्सो ब्रिंग मोर एंड बेटर सेफ्टी एंड ऑल्सो ऑल द इनोवेशंस दैट वी टॉक्ड अबाउट इन द वाटर मैनेजमेंट। सो एज ईमा एंड ईमा मेंबर्स, अगेन आई थैंक यू एंड वी अश्योर यू दैट वी विल एंगेज विथ यू फ्रॉम पॉलिसी, मेक इट अ मिशन एंड मेक इट अ मूवमेंट लाइक व्हाट यू हैव सेड टू मेक द चेंज इन द कंट्री। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत बहुत आभार। Thank you, President. Thank you so much.